So that was the noise for you guys. Okay, when we talk about symbols and logo, that is what it means. How many of you are aware that you are nothing but a piece of vibration? How many? What about you? I forgot. You're not aware? Awesome. So it's like what happens is entire body of yours can be divided into smaller pieces. That smaller piece, the smallest piece of your body is atom. Are you aware of the atom? Chemistry, yeah, right? Chemistry, physics. So that atom now has a vibrational state. That atom is never stationary. There is one theory about this, that is a string theory, which will tell you that everything is in vibrational mode all the time. So every vibration, so everything in the universe is a vibration, and every vibration has a corresponding frequency attached to it, right? The moment you will vibrate, you will have a frequency. And we have got one such video which tells us about every frequency has a geometry attached to it. Can you imagine that? Every frequency will have geometry attached to it. If it is not standing, let it go. A lot of air pressure is too much. So now let me give my own introduction, how I started this journey. So the major knowledge which I have regarding logos, regarding signatures, comes from the background of the graphology. How many of you are aware about the graphology? So yeah, great, thank you. So graphology, for those who don't know, what is graphology? Graphology is a science of understanding human subconscious mind through handwriting. The moment you want to write, okay, the more you want to write, something will happen in your brain, and then brain will generate a electromechanical current, which when travels through your arm to your fingers, from fingers to the paper, and it forms line, loop and curve. And that line, loop or curve are known as graphs, and when you analyze those graphs is known as graphology. So the way you write, the way the form is, will tell you the way you think. Now how many of you believe that you can think? All great. So how many of you are thinking from their brain? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. How many of you are thinking from the mind? Okay, wait. I said brain, 6, 7 people raise their hand, right? I'm talking about mind now. How many of you are thinking from mind? Again. Okay. Nobody's thinking from mind. You are the brain part. No, you are from brain. You are changing now. Yeah, great question. Now who wants to answer that? He is asking, what is the difference in brain and mind? Yes. I don't know, am I right or wrong, but I think brain is hardware and mind is software. Awesome. Give a round of applause. So what she wants to tell you is, your brain is hardware and your mind is software. हिंदी में ज़्यादा कंफर्टेबल है क्या आप लोग? थैंक यू यार, मतलब सी क्या मैं वो चेन्नई वालों के साथ रहता हूँ ना, तो इंग्लिश ज़्यादा निकलता है, इनका गलती है, जो भी अगर इंग्लिश में बोलूँगा तो चेन्नई वाले का प्रॉब्लम है। तो दिमाग और मन, आपका मस्तिष्क और मन, इसका फर्क है। दिमाग जो है वो आपके बॉडी का एक ऑर्गन है, इनका अगर सिर को काटने वाली नहीं है, डोंट बी वरीड, तो इसमें से जो बाहर निकलेगा, और इनके शरीर को काटने से जो बाहर निकलेगा वो सेम है, बराबर है, लेकिन ये सेम व्यवहार करते क्या? ये कॉफ़ी पीते, ये चाय पीते, चेन्नई है ना, तो ये चाय पीते, तो ये जो डिफरेंस है वो डिफरेंस है माइंड का। तो आप में से कितने लोगों के बॉडी में माइंड है?
देखो बाद में पलटना नहीं है, वो पलटे थे पक्का। तो अगर मैंने आपके बॉडी को ऐसे डाइसेक्ट किया तो क्या क्या निकलेगा? माइंड पहले निकलेगा, निकलेगा माइंड? माइंड नहीं निकलेगा। किधर से निकलेगा माइंड? माइंड नहीं निकलेगा। अभी तो बोला बॉडी के अंदर माइंड है। बॉडी के अंदर है लेकिन वो एक फिजिकल फॉर्म में नहीं है। बॉडी तो फिजिकल है ना? हाँ। तो बॉडी के अंदर जो भी रहेगा वो फिजिकल रहेगा, मैं राइट और रॉन्ग? तो पहली बात जो है वो आपके बॉडी के अंदर माइंड नहीं, आपके माइंड के अंदर आपका बॉडी। आप में से कितने लोगों को आहा मोमेंट हुआ अभी? फर्स्ट टाइम ये समझा कि अपने माइंड के अंदर बॉडी है, बॉडी के अंदर माइंड नहीं है। तो अपने कई शरीर होते हैं, आपके गुरुज इसके बारे में ज़्यादा बात करते हैं, है ना? हमारे से सूट बूट पहन के ये बात करेंगे तो लोग थोड़ा सा क्रेजी समझेंगे, लेकिन ये बात ऐसा है कि आपके कई तरह के शरीर होते हैं। तो पहला शरीर जो होता है आपका स्थूल शरीर, अन्नमय कोश जिसको बोलते हैं, अन्न से जो बनता है वो। सेकंड शरीर होता है आपका प्राण शरीर, जो आपके ये अन्नमय ताकत देता है, सस्टेन करता है, वो आपका प्राण है, जो आप श्वास लेते हो ना, सांस। थर्ड शरीर जो है वो मनोमय शरीर। इस शरीर के अंदर आपका मन विकसित होता है, मन बनता है। तो ये जो मन की हम बात कर रहे हैं ये भी एक्यूमुलेशन ऑफ थॉट्स है। आप एक तरीके से कोई भी चीज़ करते हो, एक से तरीके से आप चीज़ करते हो, वो वैसे ही क्यों करते हो? आप में से कितने लोग गरम गरम चाय को फूंक मार के पीते हो? क्या बात कर सब लोग, ये फूंक मारने का आइडिया किसने दिया आपको? क्या माइंड ने दिया? माइंड ने दिया कि हाँ, मेरी बुढ़ी को भी मैंने ऐसे बोला था कि ये मत कर, ये गरम है मत कर। उसने क्या किया पता है? फूंक नहीं मारा, पिया। उसके बाद क्या हुआ? मुंह जला, फिर वो सीख गए। ये किसको बोलते? एक्सपीरियंस, समझ रहे हो? तो आपका जो मन है वो ऐसे एक्सपीरियंसेस से डेवलप होता है। धीरे धीरे आप ऐसे एक्सपीरियंस से डेवलप होते हो, तो ये हमारी भाषा में हम इसको बोलते हैं प्रोग्रामिंग। आप धीरे धीरे आपका मन ये विचारों को, ये जो क्रिया है कृति को एक्यूमुलेट करते जाता है। आपको समझता है बॉयज़ अपने बीच में कि लड़की को घूर के नहीं देखना, है ना? किसने सिखाया? मम्मी ने 10 बार सिखाया, कहीं सिखाया, कहीं पे डांटा पड़ा तो सीख गया अपने, मैं रेट हो रहा हूँ। यस और नो? करो थोड़ा यस। तो ये कभी समाज सिखाता है, कभी माँ बाप सिखाते हैं, और ऐसे ही अपना व्यक्तित्व विकसित होता है। इसको बोलते हैं मनोमय शरीर, मन। तो ये मनोमय शरीर का जो प्रोग्रामिंग होता है वो जो प्रोग्रामिंग है वो दो चीज़ों से होता है। वन होता है मेल और वन होता है फीमेल। पूरी सृष्टि में सिर्फ दो चीज़ें ही एग्जिस्ट करती है, एक है दिन एक है रात, एक है मेल एक है फीमेल, एक है शिव एक है शक्ति। इसके अलावा दूसरा कोई चीज़ है ही नहीं, ठीक है? जो भी मैनिफेस्टेशन है इसी का, एक शिव का है और शक्ति का है। तो आपका जो पूरा अस्तित्व है, जो बना है, जो मन बना है, वो शिव और शक्ति के कॉम्बिनेशन से बना है। तो आपकी लाइफ में जो शिव थे वो कौन थे? आपके पिता या पिता के जैसे लोग, इंग्लिश में उसको बोला जाता है हेलो, हाँ इंग्लिश में उसको हेलो हेलो आई थिंक दिस इज मच बेटर। तो मदर और मदर फिगर, फादर और फादर फिगर, फादर और हेलो तो मदर और मदर फिगर। तो मदर और मदर फिगर मतलब क्या होता है? आपका जो माइंड है वो सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस जो होगा वो आपके मदर होगा। और मदर से ज़्यादा पावरफुल क्या है पता है आपको? मदर से ज़्यादा पावरफुल है बुआ, और बुआ से ज़्यादा पावरफुल है दादी माँ। ऑल मैरिड लेडीज है, मैं राइट और रॉन्ग? राइट। देखो वो बहुत खुश हो गए। तो बच्चे को इन्फ्लुएंस करने के लिए सबसे ज़्यादा पावरफुल होती है दादी माँ। दादी माँ जो भी बात करेगी
जो भी सोचेगी, जो भी क्रिया करेगी ना बच्चे के सामने, बच्चा इमीडिएटली कैच कर लेगा, क्योंकि उसका न्यूक्लियस बहुत स्ट्रांग होता है प्रोग्रामिंग करने के लिए। उसके बाद आता है बुआ का नंबर, और उसके बाद माँ का नंबर, उसके बाद लैंग्वेज टीचर, हिस्ट्री टीचर, है ना, ये सब लोगों से आप इन्फ्लुएंस होते जाते हो। तो ये सब जो फिगर्स है, मदर और मदर फिगर, इसको हम बोलते हैं ज़ीरो। ऐसी चीज़ें जो आपको दिखती नहीं है पर उसका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, वो है ज़ीरो। तो आपके लाइफ में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो दिखती नहीं है पर उसका बहुत ज़्यादा महत्व है? क्या बोलो ना, नहीं कुछ ऐसी चीज़ भी हो ना जो दिखती नहीं लेकिन बहुत ज़्यादा महत्व रखता है, उसके बगैर आप जी नहीं सकते हो। प्रेम, फीलिंग्स, प्रेम, इमेजिनेशन, कंपैशन, है ना, वो सब है ना, वो सब चीज़ें। तो ये सब चीज़ें इमोशंस अदर लैंग्वेज में, तो ये इमोशन जो है वो रिप्रेजेंट करता है फीमेल्स को, और उसके बाद एक्शन, चिल्लाना कूदना, वो सब होता है मेल, तो ये दर्शाता है पुरुष को। तो पुरुष में कौन कौन आता है? फादर में, फादर फिगर में आता है फादर, दादा, देन मैथ्स टीचर, पीटी टीचर, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को अपन बोलते हैं अपना माई बाप, है ना, तो गवर्नमेंट आता है। तो ये जिनको अपने डैड से तकलीफ होती है ना, वो गवर्नमेंट को बहुत गालियाँ देते हैं। दिस इज ट्रू। आप में से कितने लोग वो डूडल बनाते रहते पेपर के ऊपर, है ना, पेपर लेते हैं, ऐश्वर्या राय को दाढ़ी मूछ निकालते हैं, इधर कान में बाली निकालते हैं, मनमोहन सिंह बनाते हैं, आप ना लास्ट पेज नो, आपने हाथ ऊपर किया था, ऐश्वर्या का नाम सुना था ऊपर किया, यहाँ पे नहीं आने वाले कौन करता है सब में से? डूडलिंग क्या करते हो? डूडलिंग करते हैं, डूडलिंग करते हैं। और कोई जो टाइम से मिला कि और एको फील करते रहते हैं, करते हैं, ओके। सो दिस लेडी, आपकी माँ बहुत अच्छा खाना बनाती है, वेरी टेस्टी फूड, और आपके घर में जो बेडशीट है वो बड़े मुलायम और बेहतरीन तरह के ला के रखती है ना, द फील इज़ वेरी नाइस ऑफ दोज बेडशीट, एम आई राइट और रॉन्ग? घर बहुत क्लीन करती है मम्मी, एम आई राइट और रॉन्ग? यस और नो? जोर से बोलो, सबको ना जाइएगा। तो कहाँ से पता चला? इसने ये बताया कि मैं ए और ओ को फील करती हूँ टाइम्स ऑफ इंडिया की, सिर्फ इतनी सी चीज़ से। क्योंकि आप, और ये जब स्कूल में जाती थी तो स्कूल में उसको हमेशा ऐसा लगता था कि स्कूल की बिल्डिंग चेंज होनी चाहिए, प्रिंसिपल चेंज होने चाहिए, कुछ रूल्स चेंज होने चाहिए, मैं राइट और रॉन्ग? सही बात है। तो ये जो माइंड सेट है आपका, आपको लगता है फ्री हो आप, आपको लगता है मैं एक स्वयंभू हूँ, मेरा निर्णय मैं खुद ले रहा हूँ, मेरे को बड़ी अकल है, ये आपकी गलत फहमी है। आपका पूरा अस्तित्व जो है ये पूरे आपका सोसाइटी, समाज, परिवार, आपके आजू बाजू का इससे इन्फ्लुएंस है। आप एक चलते फिरते रोबो, खाली आप ऐसे नहीं चल रहे हो, बस इतना ही फर्क है, बट विचार, सोच का तरीका सब रोबोट का ही है। कितने लोगों का आह मोमेंट हो आज, पता चला कि रोबो है अपन, अरविंद मैडम टेंडो से। तो रोबो ही हो, आपका हर एक पैटर्न जो है वो फिक्स्ड है, आप वैसे ही करने वाले, वो कभी कभी आप चेंज कर लेते हो लेकिन हर बार चेंज नहीं होता है। तो ये जो आपका प्रोग्रामिंग है, इसी प्रोग्रामिंग के तहत जब आप सोचते हो कुछ भी, तो वो सोच आपके मस्तिष्क में एक अलग तरह का करण ये करती है, प्रभावित करती है, वही करण आपके पेपर पे आता है। तो वो पेपर पे ऐसा लिखा जाता है, ऐसा लिखा जाता है, ऐसा लिखा जाता है। नाउ सिंस वी अंडरस्टैंड कि वो करण ऐसा फ्लो होगा तो उसका मीनिंग क्या होगा, ऐसा फ्लो होगा तो इसका मीनिंग क्या होगा, हमको ये समझता है कि आपका मस्तिष्क क्या कहना चाहता है, आपका माइंड क्या कहना चाहता है। इसीलिए जब आप कुछ लिखते हो या आप कुछ सिंबल यूज़ करते हो तो मुझको ये समझ में आता है कि आपके साथ क्या होने वाला है। हाउ अमेजिंग दैट, इज़न्ट इट? तो ये हमारा जो है ये बेस है, ग्राफोलॉजी इज द बेस फॉर एनालाइजिंग द लोगोज, एनालाइज द सिग्नेचर, एनालाइज द सिंबल्स, ठीक है। आपका सबका बॉडी भी एक सिंबल है, मैं राइट और आपका बाल रखने का तरीका भी एक सिंबल है, आपके मतलब हाइट एक सिंबल है। आपको पता है चाइना में सब लोगों का हाइट सेम है, वो बढ़ती नहीं है ज़्यादा, उसका मेन रीज़न पता है आपको क्या है? बिकॉज दे वॉन्ट देयर लेडीज़ टू अर्न द मनी,
तो जहाँ पे भी जिस किसी फैमिली में लेडीज़ को ज़्यादा बढ़ावा दिया जाता है पैसा कमाने के लिए, उस फैमिली के मेल्स की हाइट एवरेज हो जाती है, कम हो जाती है. हाउ अमेजिंग इज दैट नाउ दिस, यू जस्ट चेक. जहाँ पे भी लेडीज़ ज़्यादा बाहर निकलेगी और उसको बढ़ावा दिया जाएगा, उधर के मेल्स की हाइट कम हो जाती है. दिस इज़ अ सबकॉन्शियस प्रोग्रामिंग, सबकॉन्शियस. और ऐसे कई सारे पैटर्न्स हैं. तो ये सब पैटर्न्स हम लोग लोगो डिज़ाइन में यूज़ करते हैं, लोगो बना के देते हैं उस समय पे, उस तरह का पैटर्न यूज़ करते हैं जो आपकी जो मंशा है उसको वो प्रतीत करता है. इसी बात को थोड़ा आगे लेके जाते हैं. अब हम लोग एक्चुअल सिंबल्स की बात करते हैं. उसके पहले मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगा मेरे बारे में कि मैं इस फील्ड में कैसा आया. तो 2006 की बात है. उसके पहले 2002 के आसपास मैंने पहली बार ग्राफोलॉजी सब्जेक्ट का नाम सुना था. मैं ऐसे कॉरिडोर से जा रहा था, मेरा कॉलेज विजिट है मुंबई, इंजीनियरिंग कर रहा था, कंप्यूटर इंजीनियर हुए हैं. तो उस समय पे अचानक से मैंने एक आवाज़ सुनी और एक आदमी बड़े जोश में बोल रहा था, बड़े यू नो उत्साहित होकर बोल रहा था कि अरे देख अगर ऐसा हैंडराइटिंग रहा तो ये ऐसा होता, ऐसा होता. तो आई गॉट वेरी क्यूरियस कि क्या बोल रहा है. तो मैं इमीडिएटली आई वेंट ओवर देयर, मैं गया और देखा कि क्या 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 मुझको बताओ. उस समय पे उसने बोला कि अगर कोई ज़्यादा प्रेशर से लिखता है तो उसकी ताकत ज़्यादा होती है, ऐसा कुछ कुछ बोला हो. लेकिन मज़ा नहीं आया, लेकिन ऐसा लगा कि यार मैंने ये सीखना चाहिए. उसके कुछ सालों बाद 2006 में मैं पुणे शिफ्ट हुआ. मैं वहाँ पे मेरा जॉब था HSBC JLT में. उस समय पे वापस ऐसे ही इंसान ने बोला, हैंडराइटिंग देख के. तो इस बार उसने बड़ा अच्छी अच्छी चीज़ें बोली कि आपको ऐसा लगता है कि आपके अंदर कोई देवी शक्ति है, आपको देवी शक्ति बहुत मदद करती है आपको, ऐसा बहुत अच्छा बोला उसने. मैं बोला अभी तो मैंने ये पक्का सीखना चाहिए, अगर ऐसा सब कुछ होता है तो आई मस्ट लर्न दैट. सीखने के बाद पता चला कि उसको कुछ आता नहीं था, बट तब तो मेरे को बहुत जिज्ञासा हुई. मैंने बहुत सारे बुक्स खरीदे, बुक से पढ़ना चालू किया, बहुत सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की, बहुत सारे एनालिसिस किए. मैं ऐसे बैठता था और ऐसी लंबी सी लड़कियों की लाइन लगती थी एनालिसिस, क्योंकि लड़कियाँ बड़ी क्रेजी होती है सब चीज़ों के लिए. उनको लगता है कोई तो हमको समझे, हस्बैंड तो कुछ काम का नहीं है, तो हैंडराइटिंग से कोई तो समझ लेगा. ऐसी लंबी लाइन लगती थी. आई यूज़ टू एनालाइज ऑल. तो उनको मज़ा आता था, मुझको नहीं आता था. मुझको लगता है यार मज़ा नहीं आ रहा एनालिसिस में, वो डेप्थ नहीं आ रही, वो यूनिकनेस नहीं आ रहा, वो अमेजिंगनेस नहीं आ रहा है. तो मैं और गुरुओं के तलाश में निकला, खोज में निकला, और फिर मुझको अच्छे अच्छे गुरुज मिलते गए. इस फील्ड में मेरा नॉलेज और गहरा होते गया. फिर 2004-5 के दौरान मैं बहुत क्रेज़ी हो गया. 2008-9 के दौरान मैं बहुत क्रेज़ी हो गया. फिर रात दिन सिर्फ ग्राफोलॉजी होता था, ग्राफोलॉजी का डिस्कशन होता था, रात भर सोच विचार होता था, मेडिटेशन उसके बारे में किया जाता था. और फिर धीरे धीरे समझना चालू हुआ, कुछ तो भी अलग, कुछ तो भी यूनिक, कुछ तो भी और गहरा. तब 2009 और 10 में मैंने जॉब छोड़ा और एक बिजनेस चालू किया MIDC भूसरी में. भूसरी MIDC सबसे इंडियाज़ बिगेस्ट MIDC और एक समय पर एशिया की सबसे बिगेस्ट MIDC है. उसके मेन रास्ते टेलको भूसरी रोड है ना, तो उस रास्ते पे मेरा एक शॉप था और वो शॉप में हर रोज़ मिनिमम 10 लोग अंदर आते थे माल की पूछताछ करने के लिए, खरीदी बिक्री करने के लिए. उस समय पे उनका सिग्नेचर हैंडराइटिंग और लोगो मैं एनालिसिस करता था. तो दिन में 10 एनालिसिस हो जाते थे. उस समय पे जो मैं एनालिसिस कर रहा था, तो देखो पैसा तो वो देने वाली नहीं थी उस सब चीज़ों का, लेकिन मुझको समय बहुत मिल रहा था उनका, क्योंकि शॉप मेरा बड़ा था और माल 40-50 लाख का माल स्टॉक रहता था. तो वो इज्जत से बैठते थे, वो इज्जत से बात करते थे. तो मैं एक्सपेरिमेंट बहुत करता था उसमें. फिर उनका लाइफ का शेयरिंग होता था, काफ़ी सारी चीज़ें वो शेयर करते, किस तरह का स्ट्रगल गया, लॉस गया, क्या चैलेंजेस गए, क्या अच्छा हुआ, क्या बुरा हुआ, ये सभी चीज़ों का डिस्कशन उसमें बहुत होता था. उस समय पे मैं लोगों और उनका लाइफ वो मैच कर पाया. धीरे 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 मुझको समझ में आने लगा कि किस तरह से किसी का भी लाइफ एक सिंबल से इन्फ्लुएंस होता है. आप में से अभी मैं एक जेंटलमैन से बात कर रहा था, वो ब्लू शर्ट में जो है, तो उनको मैंने बोला कि जो डॉलर है, डॉलर उसका सिंबल इस तरह का है कि जो कोई भी इंसान डॉलर के साथ ज़्यादा काम करेगा, डॉलर को ज़्यादा बढ़ावा देगा, डॉलर के साथ लेन देन ज़्यादा करेगा, उस इंसान के लाइफ में कभी शांति नहीं आ सकती. वो सिंबल ही ऐसा है. मेरा यूट्यूब पर आप जाओगे तो यूट्यूब पर आपको पाकिस्तान का लोगो, पाकिस्तान का फ्लैग उसका एनालिसिस है, UK का फ्लैग उसका एनालिसिस है, US का फ्लैग उसका एनालिसिस है, कनाडा का फ्लैग उसका एनालिसिस है, जापान का फ्लैग उसका भी एनालिसिस है. तो ऐसे कई सारी चीज़ें जुड़ती गई और फिर मैंने एक्सप्लेन करना चालू किया, मैंने थेरेपी देना चालू किया लोगों को.
लोगों ने यूज़ किया और दो चार साल के बाद कभी छः महीने के बाद लोगों को उसका रिजल्ट मिलना चालू हुआ एंड देन somebody said why don't you teach me, हमको सिखाओ। और उसके बाद मैंने ये सिखाना चालू किया और सिखाने के बाद अब मैं काफ़ी सारे लोगों को कंसल्ट करता हूँ। तो ये स्टोरी इस तरह से वो डेवलप हुआ है। तो मोर देन 15,000 लोगों का मैंने एनालिसिस किया हुआ है, 350 से भी ज़्यादा लोगों ने बनाए हैं। और इस लोगों में भी मैं कुछ आपको थोड़ी थोड़ी हिंट दूंगा कि किस तरह से हम सोचते हैं। आप में से कितने लोगों को बिंदु पता है, बिंदु डॉट? देखो काफ़ी सारे मेल्स में पहले हाथ किया था खड़ा, बिंदु बोला तो, डॉट बोला तो सबने नीचे किया। तो बिंदु है ना, जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो इसके अंदर एक डॉट है, समझो। ले समझो ये मीडिया पार्टनर का लोगो है, दिव्य भास्कर है ना। तो दिव्य भास्कर के ये ऑरेंज सिंबल के सब तरफ सब लोग देखो एक 30 सेकंड के लिए, एवरीबडी वॉच इट, वॉच दिस डॉट, ऑरेंज डॉट। जस्ट वॉच इट, ग्रेट। सो तो आप में से कितने लोगों के दिमाग में कुछ विचार आया जब इसको कुछ देख रहे थे? हाउ मेनी ऑफ यू हैड सम काइंड ऑफ थॉट व्हाइल वॉचिंग द डॉट? एनीबडी? यस, हाँ ठीक है। बट सिर्फ इसको देखते रहेंगे, वापस एक बार देखो कुछ प्रॉब्लम नहीं, जस्ट ऑब्जर्व फॉर 5-6 सेकंड। सिर्फ देखो, कुछ सोचो मत, सिर्फ देखो, पहला देखने का काम करो। वन सेकेंड, तो सिर्फ देख रहे थे तब क्या थॉट आया? तो बिंदु ये जो है, मैं इसको जो लोगों को मैं यंत्र बोलता हूँ, आपका कोई भी लाइफ में तीन लेवल पे मैनिफेस्टेशन होता है, तंत्र मंत्र और यंत्र। तो ये लोगों हमारी भाषा में यंत्र है। तो बिंदु ये यंत्र जो है, वो यंत्र है आपके विचारों को शून्य करने वाला यंत्र है। मतलब जब आप डॉट की तरफ देखोगे तो आपके माइंड में एक भी विचार नहीं आएगा। वापस से ट्राई करके देखो, इट मेक्स योर माइंड गो थॉटलेस। कई सारे लोग इस बिंदु को यूज करते हैं उनके माइंड को थॉटलेस स्टेट में लेके जाने के लिए, त्राटक जो करते हैं ना, त्राटक, उसमें देखते रहेंगे कॉन्स्टेंटली, तो आपका माइंड थॉटलेस हो जाएगा इफ यू आर ऑब्जर्विंग अ डॉट। सो डॉट या मंत्रा जो है वो आपके माइंड को थॉटलेस करने के लिए, इसी डॉट व्हाई नाउ मेरा जो पढ़ाई मैं जो सीखा तो मैं हमेशा आई ऑलवेज आंसर द क्वेश्चन ऑफ व्हाई, विदाउट व्हाई देर इज नो पॉइंट इन टॉकिंग अबाउट एनीथिंग। सो व्हाई अ पॉइंट विल मेक योर माइंड थॉटलेस? पॉइंट आपके विचारों को शून्य क्यों करता है? क्योंकि ये जो है इसका कुछ आकार नहीं होता है, ना उसको लेंथ होता है ना विड्थ होता है, लंबी रुंदी और ऊंचाई इसको कुछ नहीं होती है। तो इसका कोई अस्तित्व नहीं है, तो अस्तित्व नहीं है तो आपके विचारों का भी अस्तित्व शून्य कर देता है, समझ बात को। तो ये अनमैनिफेस्टेड मैनिफेस्टेड, मतलब ऐसी चीज जो अवतरित नहीं हुई वो अवतरित हुई है, और मैनिफेस्टेड अनमैनिफेस्टेड मतलब अवतरित है लेकिन अवतरित उसका कुछ अस्तित्व ही नहीं है फिर भी वो है। तो ये रिप्रेजेंट करता है अल्टीमेट रियलिटी, गॉड को। द डॉट इज अ गॉड एज वेल, मैनिफेस्टेड अनमैनिफेस्टेड एंड अनमैनिफेस्टेड मैनिफेस्टेड। तो ये आपके विचारों को शून्य कर देगा कोई भी, ये यंत्र उसके लिए यूज़ करता है। तो डॉट हम लोग जब लोगों में यूज़ करते हैं तो फोकस के लिए यूज़ करते हैं, जैसे हमने डॉट यूज़ किया तो वो फोकस देगा वो कंपनी को, ठीक है। फिर उसके बाद आता है जैसे ये डॉट का कुछ आपको, जैसे ये डॉट का कुछ थॉट आता है, आपके से आप में से कितने लोग सोचते हैं थॉट, किन किन लोगों के मन में थॉट आता है? क्या बात कर रहे हो, ये लोग नहीं है। अरे वो क्या सब लोग ऐसे ऐसे कर रहे थे ना, आई वॉन्टेड यू टू मूव योर हैंड्स, ओके। तो शाबाशी दे दो खुद को चाहिए, तो बोलो कि हाँ गुड थॉट आता है, थैंक यू। तो जब भी आपके मन में ये थॉट आता है ना, तो उसको हम बोलते हैं एक्सप्रेशन ऑफ द गॉड। आपकी जो भी डिजायर्स है वो एक्सप्रेशन ऑफ गॉड ही है, मतलब भगवान की इच्छा है जो भी आप चाहते हो, है ना। तो जैसे ये थॉट कुछ सोचता है, वो लाइन जो है
उसको बोलते हैं एक्सप्रेशन ऑफ डिज़ायर, और वो जब घूमता है तो वो फॉर्म करता है सर्कल। तो सर्कल इज द डिज़ायर, सर्कल इज द मैनिफेस्टेशन, सर्कल इज वन एंटिटी। आप एक सर्कल हो, टेक्निकली बोला जाए तो आप एक सर्कल हो, आपका एक अस्तित्व है, तो वो अस्तित्व वहाँ से आता है। बड़ा टेक्निकल है, कन्फ्यूज होगा, बोरिंग हुआ तो बोलो, क्वेश्चन पूछो एंड आई विल आंसर। तो सर्कल विल रिप्रेजेंट वन कॉन्शियसनेस, वन सबकॉन्शियस माइंड, आपका जो औरा है वो सर्कल कह जा सकते हैं, ठीक है। तो सर्कल विल टेल अस यूनिकनेस, एक अनोखी चीज़, एक अमेजिंग चीज़, जो जिन किसी लोगों का लोगो, डोंट गेट कन्फ्यूज, फर्स्ट लोगो मतलब आदमी, दूसरा लोगो मतलब सिंबल। तो जिन किसी लोगों का लोगो अगर सर्कल में है तो क्या, आप में से कितने लोगों के पास लोगो है खुद का, है किसी के पास सर्कल में, कितने लोगों के पास, आपका सर्कल में है, राइट, आपको मज़ा आएगा अभी। और किसी के पास सर्कल का है, सर्कल सर्कल वाला कोई है क्या, और ओके okay. तो आप में से कितने लोगों ने ऐसे लोगोस देखे जो सर्कल के अंदर रहते हैं, देखे देखे कौन सा फेमस लोगो है सर्कल के अंदर का, एक होटल का है, एक होटल का लोगो, होटल का है, फेमस फेमस बोलो, कोका कोला तो लिखता है सब, कोका कोला, पेप्सी का सर्कल नहीं है, वो कट कट होता है नीचे से, हाँ ठीक है, आपका तो है कंपनी, क्या बात है, तालियां हो जाए इनके लिए। सारे के सारी जो फोर व्हीलर कंपनी उनका राउंड में ही है, क्या रीज़न पता है आपको, देखो पांच लेवल पे चीज़ें एक्सपांड हुई है। पहला था स्टोन एज, स्टोन एज में जिसके पास मसल पावर था, ताकत जिसकी ज़्यादा थी, वो शेर था, वो बड़ा सा हिरन मार के आता था, सबको खिलाता था, ठीक है ना। उसके बाद आया एग्रीकल्चर एज, तो एग्रीकल्चर में जिसके पास गाय भैंसें ज़्यादा थी, जिनके पास खेती ज़्यादा था, उन्होंने पैसा कमाया, वो बड़े हुए। उसके बाद एज आया इंडस्ट्रियल एज, तो उस समय पे स्केर्सिटी बहुत था, उस समय पे चैलेंजेस बहुत थे, उस समय जीना इतना ईजी नहीं था, राइट। तो उस समय पे जिनके पास टेक्नोलॉजी था उन लोगों ने पैसे कमाए, जिनको टेक्नोलॉजी समझा, पहली बार लोग इंजीनियर होकर बाहर निकले, क्या गणेश जी बराबर ना, यू आर फ्रॉम दैट एज, दैट्स व्हाई आई एम आस्किंग, इंडस्ट्रियल एज। तो उस समय पे इंजीनियरिंग के कॉलेज ज़्यादा चले, लोगों के पास टेक्नोलॉजी आई, तो जिनको ज़्यादा समझा टेक्निकल के बारे में उन्होंने पैसे कमाए। तो पहला चीज़, क्योंकि स्केर्सिटी था ना, खाने पीने के वांदे थे, उसके पहले तो बहुत कम लोगों के पास खाने पीने का सामान था, स्कूटर भी छोटा सा था, कार तो किसी के पास नहीं थी। उस समय पे इतना ज़्यादा प्रेशर और टेंशन रहता था जीने का, कि उनको लगता था अगर मेरा नॉलेज किसी और को जाएगा ना तो मैं पैसे नहीं कमा पाऊँगा। तो पहला चीज़ उन्होंने क्या किया, ऐसा लोगो लिया, उसको सर्कल के अंदर डाला। जब भी आप किसी भी चीज़ को सर्कल के अंदर डालोगे तो पहला चीज़ होता है कि वो हाइड करता है, छुपा देता है चीज़ों को, छुपा देगा ना वो, चारों तरफ से सर्कल में तो छुप जाएगा वो, बाहर के एंटिटी उसको तकलीफ नहीं पाएंगी, ये बाहर पहुंच नहीं पाएगा, तो अंदर का नॉलेज सेफ रहेगा। तो उस समय पे जो जो कंपनीज ने प्रोग्रेस किया, टाटा वाटा जो भी है, उन सब ने अपना लोगो सर्कल के अंदर डाल दिया, दे वॉन्टेड टू हाइड द टेक्नोलॉजी। उस समय पे जो जो कंपनी प्रोग्रेस की, MIT समय बहुत ऐसी कंपनीज है, सब लोगों ने अपना लोगो सर्कल के अंदर डाल दिया, बिकॉज दे वॉन्टेड टू हाइड, कि इसको पता ना चले, उसको पता ना चले, ये मशीनिंग कैसे होता है, ये कैसे होता है, ये कटिंग कैसे होता है, ये बिल्डिंग कैसे होता है, सबका नॉलेज दे वॉन्टेड टू हाइड। अभी तो सबको यूट्यूब पे मिल जाता है, तो अभी लोगोज है अलग तरह के आते हैं, है ना, लोगोज अभी माइंड सेट चेंज हो गया ना लोगों का, तो अभी लोगों थोड़े ओपन आते हैं, बोल्ड आते हैं। तो पहले माइंड सेट होता कि छुपाना है, टेक्नोलॉजी नहीं दिखाना है, तो वो सर्कल में आ गए। सेकंड एट्रीब्यूट जो सर्कल के लोगों में रहता है वो रहता है, दे वॉन्ट अ प्रोडक्ट टू बी वेरी यूनिक, यूनिकनेस वो चाहते हो, और वो चाहते हैं कि वो जो लोगो है वो यूनिक रहेगा, और इन लोगों के पास कभी भी सिंगल पॉइंट ऑफ कनेक्ट रहेगा। तो ऑल वो लोग जो सर्कल में लोगो बनाते हैं, हुंडई, महिंद्रा, आई डोंट नो, वो उनके यहाँ पे सिंगल पर्सन ऑफ कनेक्ट रहेगा, आपको एक ही आदमी के थ्रू सब चीज़ें होगी। अगर उनका एक एग्जीक्यूटिव तो वही आपसे बात करेगा बार बार, नोबडी एल्स विल टॉक। समझ आपको, ये समझा क्या सबको, एनी क्वेश्चंस?
सिंगल पॉइंट टच अभी कैसे होता है, फॉर एग्जांपल अभी ये यहाँ पे सर्कल क्या है, अच्छा ये देखो यहाँ पे ये ओ है, ठीक है। अब ये ओ को अगर मैंने यहाँ पे टेंजेंट निकाला पैरेलल टू द ग्राउंड तो सिंगल पॉइंट पे वो कनेक्ट होता है। तो ऐसे सर्कल में ये देखो, ये लोगों सर्कल में है ना, तो इनके अंदर भी वो सिंगल पॉइंट ऑफ कनेक्ट रहेगा हमेशा। अगर वो आदमी नहीं है तो वो काम बंद उस दिन के लिए। इनका देखो ना सिंगल पॉइंट ऑफ कनेक्ट, ये सर नो आप ही हाँ आपका तो सर्कल में ना लोगों, आप नहीं तो काम बंद। इनके बेटे ने काम लाया तो बेटे से ही बात होगा, वो तो बेटे से बाप के पास जाएगा, अगर बाप ने लाया तो बाप ही बात करेगा, ऐसा है मतलब सिंगल पॉइंट ऑफ। वही है ना, वेरी नाइस, ऐसे ही होता है, सिंगल पॉइंट ऑफ कनेक्ट रहेगा हमेशा। एनी मोर क्वेश्चन अबाउट सर्कुलर लोगोस? आपको समझ नहीं रहा है कि बाउंसर गया, मतलब व्हाट इज द सप्लाई से यू नीड टू आस्क। आपने क्वेश्चन पूछा मतलब आप सोच रहे हो, आपने क्वेश्चन पूछा मतलब आप कुछ समझ रहा है, यस और नो? उनके कंपनी में हमेशा जो भी काम चालू होगा ख़त्म होगा उसमें कनेक्ट एक ही रहेगा, वो इंसान नहीं है मतलब वो लाइन बंद, वो इंसान नहीं है मतलब बातचीत बंद। देखो एक तो माइंडसेट रहेगा तो वो चीज़ आपके लाइफ में आएगी, तो माइंडसेट रहेगा तो ऐसा होगा। ओशो लोटस ये लोगों, अब ये आई विल एनालाइज, ये लोगों जो है ये लोगों बड़ा डिफरेंट डिफरेंट काइंड के लोगों को एक्सेप्ट करने वाला लोग हैं, बड़ा क्रिएटिव है, बड़े यूनिक काम करते रहते हैं, ऑड काम करते रहते हैं, जो कोई सोचता नहीं ऐसे काम करते रहते हैं लोग, ये सर नो तो ऐसे लोग। हाँ तो लोगों भी ऐसा आ गया ना, फिर पिंक कलर यूज़ किया है, पिंक कलर इज बेबी कलर, नॉट अ गर्ल सॉरी नॉट अ वुमन, इट्स अ कलर ऑफ बेबी, तो थोड़ा सा इमेच्योर होता है, थोड़ा सा जॉली होता है, थोड़ा सा खुश रहने वाला है, क्योंकि ऑल बेबीज विल बी हैप्पी, तो हैप्पी हैप्पी वाला है, तो दे विल प्रमोट मोर हैप्पीनेस, दे विल प्रमोट मोर ऐसी चीज़ें जो आपको खुश कर देगी, अच्छा फील करवाएगी, ऐसा होता है। रेड में बहुत अग्रेशन आ जाता है, आपको समझा सर्कल का समझा राइट, और क्या जानना है आपको? मैं आपको स्विगी के लोगों के बारे में बताता हूँ। स्विगी, हाउ मेनी ऑफ यू आर इंटरेस्टेड इन स्विगीज लोगो? सब लोग, क्या बात है, मेरे को किसी ने बोला था गुजरात में ना खाने पीने की चीज़ें की बात करो लोग बड़े खुश होंगे, तो मैंने जानबूझ के स्विगी का एग्जांपल दिया, मैंने ऐसे बहुत सुना है, सुनी सुनी बातें, आई डोंट नो वेदर इट्स ट्रू और नॉट। एक गुजराती 15 किलोमीटर दूर जा सकता है एक अच्छा पान खाने के लिए, एम आई राइट और रॉन्ग? ये क्यों है उसका भी हमारे पास एनालिसिस है, क्यों गुजराती लोग सट्टे में या मटके में ज़्यादा विश्वास रखेंगे, ऐसा मतलब मैं कह रहा हूँ, आई डोंट नो वेदर इट्स ट्रू और नॉट, बट इसका भी एनालिसिस। तो रिगार्डिंग स्विगी, अब जैसे हमने सर्कल का बात किया वैसे हम लोग अभी ट्रायंगल का बात करते हैं। दो तरह के ट्रायंगल हो सकते हैं, एक होता है जिसका बेस बड़ा है, एक होता है जिसका बेस पॉइंट है, अपवर्ड ट्रायंगल है इनवर्टेड ट्रायंगल, समझ रहे हैं? तो जैसे भी यहाँ पर ट्रायंगल कुछ दिख नहीं रहा, तो एक अपवर्ड ट्रायंगल रहेगा, उसमें बहुत सारी दूसरी चीज़ें ऊपर सीजन के ऊपर, ठीक है, तो एक अपवर्ड ट्रायंगल है मतलब ऐसा ट्रायंगल बनेगा, और एक इन्वर्टेड है मतलब ऐसा बनेगा उल्टा, ठीक है। तो जो अपवर्ड ट्रायंगल है वो क्या, इसका बेस स्ट्रांग रहता है ऐसा, है ना, एक वॉलंटियर आ जाओ आप, जो तालियां बजा रहे उनको 10 रुपए देना पड़ेगा क्या? तुम्हारा दोस्त है वो उसे ले जाओ। अच्छा तो आप ऐसे ऐसे खड़े हो जाओ ऐसे, ठीक है, और क्या नाम है आपका? उमेश। थैंक यू उमेश फॉर पार्टिसिपेटिंग, ओके। देखा आपने, हाँ आप ऐसे खड़े हो जाओ, अब देखो क्या होता है, समझ रहे बात को?
तो जैसे ही ये थैंक यू मेजी, तो जैसे ही ये पॉइंट जो है वो ऐसा होता है, आदमी कैसे हो जाता है, बहुत बोलो ना कुछ, कैसे हो जाता आदमी, लड़खड़ा होता है आदमी फास्ट हो जाता है मूवमेंट के लिए, जल्दी जा सकता है। जैसे ही डिस्टेंस बढ़ जाता है वो अड़िग होता है, बोलता है मैं नहीं हिलूँगा, समझ रहे बात को। तो स्विगी का लोगो ऐसा है, स्विगी का लोगो में पॉइंट आता है नीचे, पॉइंट, तो बहुत फास्ट है डिलीवरी में, बहुत जल्दी जल्दी चीज़ें पहुँचाता है। देयर सेलिंग पॉइंट इज देयर डिलीवरी, देयर सेलिंग पॉइंट इज देयर एजिलिटी, देयर सेलिंग पॉइंट इज देयर स्पीड, यस और नो, यस और नो। तो वो उसका वैशिष्ट्य है। जैसे ही किसी का ऐसा हो गया, दैट पर्सन विल बी स्टेबल, दैट विल बी मोर स्ट्रांग, मोर रिजिड। तो ये ट्रायंगल में लोगो डालो तो ऐसा होता है ना, ये ठीक है। तो ये ट्रायंगल का हो गया। अब और किसका लोगो का एनालिसिस चाहिए आपको, लेके आ जाओ कार्ड, देखो पूरा पूरा बोलूँगा, याद रखो आपका है। ओके बोर्स सी, इनका कंपनी का नाम है शाह कंस्ट्रक्शंस। ओके तो बहुत एनालिटिकल है, टेक्निकली वेरी स्ट्रांग, बहुत होशियार भी है। आपकी कंपनी में इंटेलिजेंट लोग बहुत आते हैं, मैं राइट और रॉन्ग, बहुत होशियार है। और कितनी भी मुसीबतें हैं, तकलीफें हैं, लेकिन आपको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा, यस और नो, दे आर सस्टेन एवरी चैलेंज है ना। तो ये इनके लोगों का एनालिसिस होता है, ऐसा ट्रायंगल है, बेस स्ट्रांग है, तकलीफें में सस्टेन कर लेंगे, और चाहिए कितने भी बड़े हो जाए, कितने भी पैसा कमाए, टाइम पे ऑफिस पहुँचेंगे, यस और नो, यस। इनके ऑफिस में ना इनके से वो दूसरा कोई काम नहीं कर सकता, कितना भी ट्राई करेंगे दूसरे आदमी लाने का, दूसरे जगह पे जाके आदमी अच्छा काम करेगा, इनके इधर आके इनको ही काम कराना पड़ेगा, मतलब ये फोकर में सैलरी देंगे लोगों को, काम करवाना ही पड़ेगा आपको, काम कोई करेगा नहीं खुद से, मैं राइट हो रहा हूँ। तो वो आपके लोगों में आ गया, आपके लोगों में आ गए कि काम मेरे को ही करना है, डेलीगेशन नहीं होगा आपका कभी, चाहे कितना भी पैसा कमाओ, कितना भी बड़ा ऑफिस डालो, काम आपको ही करना है। तो वैसे इन्फोसिस का कंपनी, इन्फोसिस आप सबको पता है, इन्फोसिस कितने लोगों को पता, हाथ ऊपर करो ना, मेरे को समझेगा, क्या बात है, ऑसम, ऑल टेकीज। तो इन्फोसिस का कंपनी में ऐसा है कि हमेशा उनके बॉस को कंपनी में वापस आना पड़ता है मदद करने के लिए, और ऊपर से नीचे एवरीबडी टेक्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एग्जीक्यूटिंग थिंग्स, तो एवरीबडी टेक्स द ओनरशिप ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इन इन्फोसिस। डू यू वर्क इन इन्फोसिस? ओके बराबर ना। तो इन्फोसिस में ऊपर से नीचे हर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है काम करने का, बॉस भी वही करता है, एम्प्लॉय भी वही करता है, दे टेक द ओनरशिप ऑफ द कंपनी। थैंक यू फॉर द मोबाइल। चलो उनका मुँह छोटा हो गया, वापस कर दो। आई एम ऑल्सो बी एन मेंबर, सो सिंगानी जी देता हूँ मैं आपको 2 मिनट, इनको थोड़ा इनसिक्योरिटी हो गया, मैंने उनका रख लिया तो स्टैंडिंग। तो देखो इनके कंपनी, अभी देखो मैं कुछ चीज़ें बताऊंगा, कुछ नहीं बताऊंगा, मतलब एक्सप्लेन नहीं करूंगा, एनालिसिस करूंगा। लेकिन इनका एक बात अच्छा है कि ये इन्होंने जब भी ऑफिस लिया, जब भी घर लिया, तो जितने लोग रहते हैं उसके कंपेरिजन में इनको बड़ा ऑफिस मिला, बड़ा घर मिला, ठीक है, ये सो नो। अरे हाँ ना, क्या बोल रहे हो? हाँ, घर बड़ा मिला, ऑफिस बड़ा मिला। घर के विंडो से आपको अच्छा दृश्य दिखता है हमेशा, क्या दिखता है? ये रिवर दिखता है, क्या बात है, ऑसम, वो इसमें है। और बहुत होशियार लोग आते हैं इनके कंपनी में बहुत, लेकिन आज तक कभी लाइफ आसानी से नहीं बीता, बहुत स्ट्रेस, चैलेंजेस, बहुत इन्वॉल्व होके ही काम किया, मतलब ऐसा इजी कुछ नहीं आया आपके लाइफ, स्ट्रेस बहुत है इसमें, चैलेंजेस बहुत हैं, लॉसेस अननेसेसरी बहुत हैं,
कई सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे ऐसे बिखर जाते हैं, पता नहीं चलता कि किस पे ज़्यादा फोकस करें, वो इसमें है ना, ऐसा बहुत चीज़ें है। फिर लीजिए ना सर, थैंक यू। और ग्रोथ माइंडसेट है, बहुत अग्रेसिव काम करने की इच्छा है, कभी भी छोटा विचार नहीं किया है, बड़ा विचार ज़्यादा किया है, बड़े प्रोजेक्ट्स करने की कोशिश की है लेकिन छोटे प्रोजेक्ट्स ज़्यादा किए, पर हमेशा ट्राई किया कि बड़े करें, यस और नो? हाँ, तो वो अच्छा है। ये इसका एनालिसिस मैंने किया है, अभी इनके जो ओनर आए थे बोधि धर्मा हर्बल, तो बोधि धर्मा हर्बल कितने लोग हैं बोधि धर्मा हर्बल के? ओके, तो आपका एनालिसिस मैंने किया है आपके वैसे बॉस को, फिर भी रिपीट करता हूँ, बड़े बड़े ह्यूमन है। ह्यूमन का अर्थ ये होता है आजकल की दुनिया में जो मानवता का ख्याल रखते हैं, आदमी का वैल्यू रखते हैं, किसी भी आदमी की इमोशंस की कदर बहुत करते हैं। ये कभी भी किसी को सिर्फ पैसे के लिए डुबा नहीं सकते, ना ही गलत सजेशन दे सकते, यस और नो? तो बहुत ह्यूमन माइंडसेट इन लोगों का। उसके बाद ये पैकेजिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस्ड है, दे ऑलवेज वॉन्ट टू हैव बेस्ट ऑफ द पैकेजिंग, यस और नो? हाँ, वो चीज़ है। फिर ये जितना पैसा लेते हैं उससे बेहतर चीज़ देने की कोशिश बहुत करते रहते हैं, यस और नो? वो चीज़ है ना, बड़ा इंटेलिजेंट भी है लोगों, पर इनका चैलेंज क्या है, सोच है 100 करोड़ करना, पर उनको कर नहीं पाएंगे, वो ड्रीम्स बहुत बड़े हैं, वो मैनिफेस्ट नहीं हो रहे, यस और नो? तो ये इसका एनालिसिस है इसका लोगों का। ये सब टेक्निकली मैं सिखाता अभी हूँ, देर इज नो मैजिक इन दिस, आई हैव माई ऑनलाइन कोर्स, तो वो भी जब आप करो तो आप भी ये लेवल करें, लेकिन अच्छा खासा एनालिसिस आप भी कर लोगे। फिर ये दूसरा क्या है, करियर एक्सप्रेस, क्या बोलो ना, करियर एक्सप्रेस रचिता, अच्छा BNI मेंबर, आपको एक मीटिंग में आपका कभी क्लोजर नहीं होगा, ओके यस और नो? हाँ, हमेशा 2-3 मीटिंग लगेंगे। टेक्निकली वेरी गुड, वेरी साउंड, वेरी एक्सपर्ट, बड़ा काम करने की इच्छा, छोटा काम ही होता है, बजा सकते हो ताली, तुम्हारा है भी, बजाओ, सभी लोग तालियां बजा रहे हैं, थैंक यू वेरी मच। आप पैसा आते रहता है, इतना इनफ नहीं आता कि स्टेबल कर पाए, लेकिन पैसा आता है रेगुलर बेसिस, टेक्निकली वेरी एक्सपर्ट और बहुत चूजी है। जो लोग आप अंदर रहते हो उसके लिए बहुत चॉइस करके लेते हो, मैं राइट और रॉन्ग? कैसे पता चलो, सच ए यूनिक थिंग नो, ये बहुत चूजी है। बिफोर दे स्टार्ट टू वर्क विद एनीबडी दे चूज इट, दे हैव देयर ओन रूल्स फॉर इट, वो चीज़ है। और थोड़ा सा हेड स्ट्रॉन्ग है, मतलब दे बाय हुक और बाय क्रूक दे वांट टू डू समथिंग एंड दे वांट टू ग्रो, वो इसमें काफ़ी ज़्यादा है, थैंक यू। और आपके लिए एक पॉइंट बताता हूँ मैं, आपका जब स्टूडेंट एनरोल होता है उसके बाद उससे आप पैसे ज़्यादा कमाओगे, उसके पहले नहीं होता है। जैसे एनरोल होकर 1 साल हो गया, 2 महीना हो गया, 3 महीने, देन ही स्टार्ट टू गिव यू मोर मनी, वो इसमें आया, ऐसे होता है। सो मैं चाहूँगा कि आप क्वेश्चन ऐसे पूछो जहाँ से आपको सीखने को मिले, ये तो मेरे लिए अच्छा है, आप मेरा प्रमोशन कर रहे हो। आई एम ऑल्सो BNI मेंबर, आई यूज्ड टू, चले नहीं लोगो डिजाइनर वो चलेगा, बाकी उसमें काफ़ी वर्क है उसमें। देखो क्वेश्चन ऐसे पूछो जिसमें सबका नॉलेज बढ़े, सबका कुछ फ़ायदा हो, ये तो आप पर्सनलाइज क्वेश्चन पूछ रहे हो, आपको सीखने को नहीं मिलेगा, मेरा स्किल डिस्प्ले होगा। हाउ टू डिज़ाइन, आई एम नॉट अ लोगो डिज़ाइनर, सो सॉरी, शी इज़ अ ग्राफिक डिज़ाइनर, शी कैन टेल यू, यू कैन टेल मी मच, आई विल एनालाइज वॉट यू डिज़ाइन, आई विल टेल यू वेदर इट विल वर्क फॉर यू और नॉट, वॉट काइंड ऑफ वाइब्रेशन इट हैज़। कंसिडर ए ह्यूमन बींग फर्स्ट, आपका लोगो तब काम करता है जब आप काम करते हो, और आपका लोगो वैसे ही बनता है जैसे आपका वाइब्रेशन होता है। एक इंसान ने ऐसे मुझको बोला, मेरा लोगो तो ग्राफिक डिजाइनर है, ये तो मेरा है ही नहीं। मैं बोला आपकी वाइफ भी किसी और ने बनाई है, फिर भी आप बोलते हो ना मेरी वाइफ है। जैसे आपने एक्सेप्ट कर लिया, इसका मतलब क्या हो गया, वो आपकी हो गई। आई एम टॉकिंग अबाउट लोगो डिजाइनिंग। लोगो डिजाइन के टाइम एलिमेंट का कितना रोल होता है? विच एलिमेंट्स यू आर टॉकिंग अबाउट? सभी 5 एलिमेंट्स को आप किस तरह से देखते हैं? तो जैसे तंत्र मंत्र और यंत्र, वेरी नाइट को इसका क्वेश्चन है कि लोगो डिजाइन में
एलिमेंट्स का कितना महत्व है। तो जैसे तंत्र मंत्र और यंत्र तीन लेवल पे मैनिफेस्टेशन होता है, ठीक है, किसी भी चीज़ का। तो जो पहला है वो है तंत्र, टेक्निक, आपको किसी भी चीज़ को करने का एक टेक्निक आता है। फिर होता है आपका यंत्र, आप उस चीज़ को करने के लिए कोई चीज़ यूज़ करते हो, मोबाइल, कार, यंत्र हो गया। और उसके उससे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है मंत्र, आप खुद। तो आपका अगर तंत्र खराब है, टेक्निक खराब है, मतलब आपको बॉलिंग करना अच्छे से नहीं आता है, आपका टेक्निक खराब है, आपका यंत्र खराब है, आपका मोबाइल अच्छा नहीं, गाड़ी अच्छा नहीं है, पर अगर आपका मंत्र स्ट्रांग है तो आप कोई भी अड़चन को कम कर सकते हैं। आप अपने मन की शक्ति से, मन की ताकत से इन कठिनाइयों का सामना करके यश प्राप्त कर सकते हो, समझ रहे। तो ये मंत्र की ताकत, आपकी खुद की ताकत, आपकी शरीर की ताकत, आपकी मन की शक्ति। जैसे आपके लिए ये लागू होता है, वैसे लोगों के लिए भी यही लागू होता है। अब लोगों में बाकी सब जो एलिमेंट्स हैं वो जो है वो है तंत्र या यंत्र। लोगों के लिए जो मंत्र है वो है उसका फॉर्म, उसका साइज, उसका शेप। तो ये आपने अगर सही चुना तो बाकी सब एलिमेंट्स में कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। अगर आपने शेप, साइज, प्लेसमेंट, इन चीज़ों को महत्व दिया तो बाकी कलर्स में एडजस्टमेंट हो सकता है, बाकी तत्वों में एडजस्टमेंट हो सकता है। इसलिए जो जब वास्तु वाले ने लोगो बनाया तो वो फॉल्टी था, जब न्यूमरोलॉजी वाले ने लोगो बनाया तो वो फॉल्टी था, पर जब एक ग्राफोलॉजिस्ट ने बनाया, या जिसको साइज शेप का नॉलेज, उसने बनाया तो वो परफेक्ट था। तो मैंने कई सारे न्यूमरोलॉजिस्ट और वास्तुशास्त्र वाले के लोगों मैंने रिवर्क किए, बिकॉज दे डोंट हैव द बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ साइज, शेप, प्लेसमेंट। सीखना है आपको लोगो डिज़ाइन सीखना है, क्या सीखना है? हाँ, उसके लिए मेहनत है। मेरे कोर्सेज अभी मैं लॉन्च कर रहा हूँ, तो फर्स्ट मैंने कोर्स लॉन्च किया है जिसका है लोगो एनालिसिस कोर्स, जिसमें बेसिक जैसे सर्कल का क्या, स्क्वायर का क्या, रेक्टेंगल का क्या, ऐसा लाइन है तो क्या, ऐसा लाइन है तो क्या, ऐसा लाइन है तो क्या, लड़की के शेप का लाइन है तो क्या, मतलब यू अंडरस्टैंड दिस फिगर राइट। तो इधर के लाइन का मीनिंग अलग है, इधर के लाइन का मीनिंग अलग है। एप्पल का लोगो चार पांच लाइन से बना हुआ है, एक लाइन ऐसे जाता है, एक लाइन ऐसे जाता है, एक लाइन ऐसे होता है, एक लाइन ऐसे जाता है, तो हर एक लाइन का मीनिंग है। तो वो सब हम लोग उस कोर्स में डिस्कस करते हैं, ऑनलाइन भी है इफ यू वांट टू अटेंड। तो ये बेसिक है, सुधीर कोवे द लोगो गुरु। तो फिर मेरा नंबर मिलेगा, उस पर व्हाट्सएप करो तो आपको कोर्स का डिटेल्स भेज देंगे। क्या आपकी फीस और एनर्जी एक्सचेंज? वो तो नॉमिनल है, 5,000 rupees। सी, आई वॉन्ट यू गैस टू अंडरस्टैंड, I want you guys to talk about this subject more। जितना आप लोग ज़्यादा बात करोगे उतना मैं ज़्यादा कंपनी तक पहुँच के उनको मदद कर पाऊँगा। मैं इस फील्ड में इसलिए हूँ क्योंकि सोचो अगर मैंने मारुति सुजुकी का लोगो चेंज किया, आपको पता है, अभी देखो अभी मैं प्लेटफॉर्म पे बोल रहा हूँ, इसने ये ट्राई किया उनका छत्ता बनाने का, मधुमक्खी का छत्ता ही बोलते हैं ना आप, क्या बोलते हैं गुजराती में, सू कहे छे, मधपुरो, तो मधपुरो बनने का ट्राई किया। तो उन्होंने अलग अलग चीज़ें ट्राई की, पहले तो उन्होंने किया सर्कल, तो बहुत तकलीफ हुई उनको, बोले क्या यार कितना, फिर उन्होंने ट्राई किया स्क्वायर, फिर रेक्टेंगल, फिर वो पक्के गुजराती निकले, फिर उन्होंने ट्राई किया पेंटागन और फिर किया हेक्सागन। तो जैसे हेक्सागन ट्राई किया ना बड़े खुश हो, क्योंकि उनको दिखा कि हेक्सागन में ना सबसे कम मोम लगता है बनाने के, उसका जो पेरीमीटर है वो सबसे कम आता है। अगर आप हेक्सागन बना के किसी भी चीज़ को, जैसे वाटर का जो ड्रॉप है वो सर्कुलर स्पेरिकल बनता है बिकॉज उसका सरफेस टेंशन कम हो जाता है स्पेयर में, वैसे ही पेरीमीटर कम होता है जब आप हेक्सागोनल स्ट्रक्चर के लिए जाते हो। तो नेचर में आप जैसे आप किसी गीली मिट्टी को जब देखते हो, गीली मिट्टी को, तो जब वो सिकुड़ जाती है तो हेक्सागोनल शेप में वो सिकुड़ती है, कट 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 होता है, देखा आपने कभी, जो ज़मीन जो सूख जाती है वहीं सूखी हुई है। हाँ, तो ये जाके देखो वहाँ पे हेक्सागोन हेक्सागोन दिखेंगे आपको, थोड़ी देर बाद जब ऑडियंस कम हो जाएगा। और सिमिलरली जब आप ये चीज़ पत्थरों में देखते हो, जो पत्थर जो है नदियों में वगैरह, तो वो भी हेक्सागोनल शेप में एडजस्ट हो जाते हैं।
तो हेक्सागोन में यूनिकनेस है कि पेरीमीटर कम हो जाता है, तो जो कोई भी लोग हेक्सागोनल शेप के प्रति अट्रैक्ट होते हैं वो लोग समूह बनाने में बहुत इंटरेस्ट रखते हैं। समूह आप जो अट्रैक्ट होते हो ना, तो आप हमेशा चाहते हो कि थोड़ा सा मिलजुल के काम हो, भाईचारा बना रहे, दोस्ती बनी रहे, सब लोग मिल के काम करेंगे, तो ये फीलिंग बहुत आती है। मैं राइट और रॉन्ग? तो हेक्सागोनल शेप में होता है। अब उसको यूज़ करने के अलग अलग तरीके हैं, जिसका आपका एनर्जी बढ़ सकता है, आपका प्रॉस्पेरिटी बढ़ सकता है, तो वो अलग नॉलेज है, बट बेसिक ये है। तो नेचर में जो आपको दिखता है, जे पिंडी ते ब्रह्मांडी, या फिर आई एम दैट आई एम, मतलब जो आपको इधर दिखेगा नेचर में, वही आपके सबकॉन्शियस माइंड को पता चलता है या फील होता है। ठीक है जवान, आपने पूछा था ना, थैंक यू। और कोई नहीं क्वेश्चन, एनी मोर क्वेश्चंस? कलर में तो यहाँ पे एक्सपर्ट लोग बैठे हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट है, मतलब चक्रा का कलर है बेसिकली, वी द वे वी एनालाइज द चक्रा कलर। तो रेड कलर के बारे में बात करें तो रेड कलर इज़ अ मैनिफेस्टेशन ऑफ कलर ऑफ मैनिफेस्टेशन, मतलब जब भी आपको चीज़ आपके लाइफ में मैनिफेस्ट करनी है तो आपने रेड कलर यूज़ करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपके गोल्स जल्दी जल्दी कंप्लीट हो, तो उसको रेड पेन से लिखना चालू करो। इट विल मैनिफेस्ट मच मोर फास्ट, इट एक्साइट्स योर ब्रेन, इट एक्साइट्स योर एनर्जी, इट इंक्रीजेस योर एनर्जी। रेड कलर इज अ कलर ऑफ लेडी। हाँ, मूलाधार, मूलाधार इज अ मैनिफेस्टेशन ना, उसको अस्तित्व प्राप्ति होती है जब वो मूलाधार में जाता है ना। आकाश तत्व से वो नीचे आएगा, जल तत्व में आएगा, जल तत्व से मतलब आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, तो पृथ्वी में उसको फॉर्म प्राप्त हो जाता है ना, इट टेक्स द फॉर्म इन रेड। तो जो जो अब रेड कलर के जो लोगो है, किसका रेड कलर का, आप में से किसी का है क्या रेड कलर का लोगो? इनका रेड है, ऑरेंज है। हाँ, ऑरेंज है। अरे अभी रेड कलर तो खत्म करने दो ना। मुझे ऐसा लगा शायद वो भी फायरी है इस वजह से। देखो तो क्या होता है, रेड कलर जब आप लोगों में डालते हो तो उनका क्या ना, रेड कलर ऊपर की तरफ है, ऊपरी ओर वो रेड करते हैं, मैं राइट हो रहा हूँ, ऊपरी तरफ ना, एंड में। हाँ, तो ये जब क्लोजिंग पास में आता है तो बहुत अग्रेसिवली बात करते हैं, उनको पता चलता है ना अभी चेक मिलेगा इसका, देन दे अग्रेसिवली क्लोज इट। यस और नो? आज दूर से बोलो ना, बाकी लोग भी सुनो। yes. तो रेड इज अग्रेशन। फिर वो रेड कहाँ पे प्लेस होगा, कितना प्लेस होगा, कितना यूज़ होगा, कब यूज़ करना चाहिए, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है सभी चीज़ों। यस, एनीबडी एल्स अबाउट रेड? ब्लू कलर, ब्लू अबाउट रेड लेट्स। अरे रेड मतलब शायद बाहर है, मैं रेड कलर में ले लो, रेड में एम है, येलो येलो में एम है ना, रेड तो बैकग्राउंड में। तो रेड कलर, एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग रेड, स्पेसिफिक क्वेश्चन, विल डिस्कस दैट मैट डाउन। मैरियट का लोगो रेड है। अच्छा, तो लेट मी टेल अबाउट रेड मैकडोनल्ड। इंस्टेड ऑफ व्हेन आई टॉक अबाउट मैकडोनल्ड, द वे द एम इज, आप एम अगर देखते हो मैकडोनल्ड का, अगर आप एम देखते हो तो एम ऐसा है, ऊपर यहाँ पे राउंड है और ऐसा यहाँ पे राउंड है और बीच में एक मस्त पे की वी बनता है, ठीक है ना। तो एम इन ग्राफोलॉजी इज फॉर डिसीजन मेकिंग, एम इन ग्राफोलॉजी इज फॉर डिसीजन मेकिंग। तो जब भी आप ऐसा एम बनाओगे तो जो ऊपर वाले हेम्स हैं वो रहते कलेक्शन ऑफ डेटा, और नीचे वाला जो वी है वो रहता है टू टेक अ डिसीजन, टू अराइव एट सिंगल पॉइंट, डिसीजन मेकिंग। तो मैकडोनल्ड जब भी कुछ काम करता है उसके पहले बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है और फिर एक यूनिक डिसीजन लेता है। इसलिए जब मैकडोनल्ड सबसे पहली बार इंडिया में आया था तो उसने R&D किया, अब ये बहुत सालों पहले की बात है, तब सिर्फ दो ही लोग बाहर खाना खाते थे, पता है आपको कौन थे वो? बहुत सालों पहले जब मैकडोनल्ड आया था तो सिर्फ दो ही लोग बाहर खाना खाते थे, आपको पता है वो लोग कौन थे? हस्बैंड वाइफ, आई एम जस्ट किडिंग, मारवाड़ी गुजराती,
क्योंकि उन्हीं के पास एक्स्ट्रा पैसा रहता था, बाकी सब जॉब वाले थे। तो उन्होंने देखा कि यार मारवाड़ी गुजराती जो है वो प्योर वेज ज़्यादा है, वो वेज ज़्यादा खाते हैं। और मैकडोनल्ड वॉज ऑल फेमस फॉर हैमबर्गर्स, पोक एंड ऐसे बाकी सब चीज़ें। तो एट दैट टाइम दे फॉर द फर्स्ट टाइम इन देयर लाइफ दे हैड अ सेपरेट किचन। उनको पता चला अगर मारवाड़ी और गुजराती को ये पता चलेगा कि किचन एक है तो खाना नहीं बिकेगा। तो पूरे वर्ल्ड में पहली बार उन्होंने ये दो किचन को सेपरेट किया, वेज किचन अलग और नॉन वेज किचन अलग। ये उसका R&D। तो ये उसके M से पता चलता है, फॉर यू मैकडोनल्ड जिसने बोला था ना। तो हर एक लोगों का जो यूनिकनेस है वो अलग है, कभी कलर में रहता है, कभी फॉर्म में रहता है, कभी शेप में रहता है, कभी साइज में रहता है, कभी प्लेसमेंट में रहता है। ठीक है, एनी मोर क्वेश्चंस? लोगो है वो आप किसके बारे में बोला, जिसको नया लोगो बनाना है अपने वर्ड के साथ, वो कैसे बना?